अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज हमारे पास आई है टोयोटा कैमरी। इसकी चेक लाइट आ रही है और चेक करते हैं कि इस गाड़ी में क्या मसला है, चेक लाइट क्यों आ रही है। हम इसको कंप्यूटर लगाएंगे, फिर देखेंगे कि कोड किस चीज़ का आ रहा है। अभी गाड़ी स्टार्ट है, ये देखें, चेक लाइट बंद नहीं है। चेक लाइट को बंद होना चाहिए स्टार्ट गाड़ी पे। अच्छा जी, इसमें कोड आ रहा है कोयल का। 2 नंबर कोयल मसला कर रही है। अब बोनेट खोल के चेक करते हैं कि कोयल बिल्कुल ही काम नहीं कर रही है, कोयल शॉर्ट है। फिर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अच्छा जी, इनकी कोयलों का कोड आ रहा था, पर कोयलें इसकी मैंने खोली हैं। कोयलें इसकी बिल्कुल नज़ीफ़ पड़ी हैं, मतलब कि ओके पड़ी हैं, ठीक है ना। और कोयलें सारी काम कर रही हैं। इसका प्लग खोला, ये देखें, प्लग हल्का सा शॉर्ट हुआ पड़ा है। अब हम इसके बदली करेंगे। प्लग गाड़ी वाले ने कहा कि मुझे 1 साल हो गया, मैंने बदली नहीं की है। अब इंशाल्लाह इसके प्लग बदली करेंगे तो हमारी गाड़ी ओके हो जाएगी। अब खोल रहे हैं हम इसके प्लग। कोयलें खोली हैं, सारी कोयलें चेक कर ली हैं, कोयलें ओके हैं। अब इसके प्लग खोलेंगे। ये देखें जी, अब लाइट चली गई, अब प्लग चला के हमने बदली कर दी। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके हो गई है।